ये लड़की एक लोहे के पाइप की सहायता से इस समुद्र की गहराई नाप लेती है, जिसके बाद ये लड़का उसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर आपस में कुछ इस प्रकार सेट कर लेता है। और वहीं एक तरफ वो बंदा एक कांच को कुछ इस प्रकार बीच से काट लेता है और उसके ऊपर स्प्रे की सहायता से कलर करके शीशे को कुछ इस प्रकार गोलाकार शेप में काटने लगता है। ये लगभग पूरा ही हो गया है, पर आगे देखने से पहले आजकल मैं देख रहा हूँ जो आपका पेट भरने के लिए खुद भूखे पेट सो सकती है। आप उस प्यारी सी माँ के लिए बस एक लाइक और सब्सक्राइब नहीं कर रहे और आज भी कोई पत्थर दिल वाला देख रहा है, वो कृपया वीडियो से दूर रहे। साथ अपनी प्यारी सी माँ के लिए ये वाला इमोजी जरूर सेंड कर देना। जब ये तैयार हो जाता है तो इतना गजब का पानी के अंदर लाइट वाला फिश पॉट बन के तैयार हो जाता है।